अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल वहाब गोट फार्म बिहाड़ी मोहम्मद शाहद। हाँ जी दोस्तों की हाल आ। अच्छा दोस्तों अज मैं तुहानू दसांगा कि मैं पिछली वीडियो जिक्र किया सी कि असी बच्चों वास्ते ना लूसन कटाई करके तो सुका रहे थे, क्योंकि मौसम की वजह तो ना हजे मौसम दोबारा फिर मौसम खराब हो गया है वा, तो जिसकी वजह तो सही खुश्क नहीं होया है लूसन, तो उसकी वजह तो बच्चों ना हल्की फुल्की खांसी ते नाल नज़ला जुकाम शुरू होया वा। तो अज मैं इन्हां दी एक ट्रीटमेंट करनी है, तो अज दोस्तों नाल मैं शेयर करदा वां कि मैं केड़ी इन्हां नूं जो इन्हां नूं मैं लगाना हैगा वा, वो मैं तुहानूं मैडिसन दिखाना वा। तो वीडियो नाल जुड़े रहो, अल्लाह खैर करे। हाँ जी दोस्तों ए वा विटामिन AD3 ए वाला नाल लगाना वा, तो नाल ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन ए वाली ये 5% आ। तो बाकी मेरा ये कोई नहीं है, जी मैनू मैडिसन अच्छी लगती मैं उही मैं लगानी होंदी है, ठीक है। हर बंदे की अपनी एक चॉइस होंदी है। ये है 5% तो नाल विटामिन AD3 है वा, ये है वा नवान कंपनी का। तो आ हुण लगाने आ। तो बाकी यदी डोज जी हैगी आ ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन जी है वा, यदी डोज लगानी आ 2 cc। तो बाकी यह जोड़ा विटामिन AD3 आ यदी डोज भी 2 cc लगानी है। तो जोड़े बच्चे ने लगानी है, इन्हां दी एज तकरीबन है वा कोई 3 महीने है वा, 3 साढ़े 3 4 महीने के भी बच्चे हैगे आ, 2 महीने के भी बच्चे हैगे आ। तो हुण कमरे में करते हैं तो फिर इन्हूं लगाने आ। हाँ जी दोस्तों यह मैं लगान लगा वा पहले विटामिन AD3। तो यह बच्चा वा, यदी उम्र है कोई 2 महीने की उम्र आ। तो इनू मैं लगावांगा कोई 1 cc लगावांगा विटामिन AD3 जड़ा वा वो लगावांगा। एक साइड ते विटामिन AD3 लगाता वा, तो दूसरी साइड ते मैं हुण इनू लगावांगा ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन, इनू लगावांगा कोई 1.5 cc। तो बाकी आ जो ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन जो लगना हैगा ना, ये क्योंकि चुभदा वा, ये बच्चा थोड़ा जिहा तकलीफ महसूस करेगा। हाँ जी दोस्तों मैं तुहानूं दस रहा सी कि यह जोड़ा है ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन ये चुभदा वा बच्चे नूं, बच्चा इतना तकलीफ महसूस करता वा, तो तुसीं परेशान नहीं होना हैगा। तो आ मैं एक साइड तो हुण जिस तरह हुण विटामिन AD3 तो और ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन लगा रहे हैं 5 cc। तो यह जोड़ा है ना विटामिन AD3 ये तुसीं लगाना वा सिर्फ 1 दिन बस। तो बाकी जोड़े 2 दिन बचने हैगे आ उहदी तुसीं ट्रीटमेंट करनी हैगी आ ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन 3 दिन कंप्लीट कर देना। इंशाल्लाह जी हल्की फुल्की जी खांसी हैगी है बिल्कुल कवर हो जाएगी। विटामिन AD3 जड़ा वा वो सिर्फ तुसी 1 दिन लगाना वा, पहले दिन। मैं किधर लगा बच्चा हो गया।